तो भाई फाइनली पहुंच चुके हैं तमासिन। चलो जल्दी आओ यार, सलाम मरोगे। हाँ चल चल रहे in Tamasin. hariyokhar mati kan? नहीं अच्छा बहुत अच्छा पहुंच गया मंजिल पास। आराम आराम से तो भाई फाइनली पहुंच चुके हैं तमासिन। अभी हमें वहां तक जाना है। पीछे कैमरा तो भाई ये तमासिन का नज़ारा आपके सामने। तो भाई यहाँ से फाइनल पिक, इतना दूर चढ़ने के बाद अभी और ऊपर चढ़ना है वहाँ पे। तो भाई रियल जन्नत। एक बार देखो नज़ारा। तो भाई एक बार और थोड़ा सा ऊंचा जगह से आप आए हैं, अभी वहाँ पे चढ़ना है लेकिन हम लोग वहाँ पे नहीं चढ़ेंगे इसलिए कि हम लोग का देर हो गया है।
इसी रास्ते से हम लोग चढ़े यार। देख तो गाइस अभी वहाँ पे चढ़ेंगे तो और ऊपर चढ़ना पड़ेगा, तो इससे अच्छा हम लोग यहीं पे रहते हैं। अब यहाँ से अब हम लोग जाएंगे घर सीधा बाइक। आप यहाँ से एक बार नज़ारा देखो, नीचे बहुत तो डर लग रहा है भाई। हट जाइए थोड़ा सा नीरज। वहाँ पर नीचे बैठे थे लड़का बैठा, ये लाल रंग के शर्ट पहने और बैग में। यहाँ पर नेटवर्क नहीं है। तो भाई आपने देख लिया तमासिन। तो भाई एक बार यहाँ पे आवाज़ सुनो। तो भाई हम लोग वहाँ पे थे, वो सब लोग दिखाई दे रहा वहाँ पे। अब यहाँ से एक बार नज़ारा देखिए। भाई ये सब पत्थर के एरिया में थोड़ा सा संभल के चलना होता है यार। थोड़ा सा मिस्टेक सीधा नदी में। तो ये भाई लोग यहाँ पे पहुँच चुका है। तो एक बार अब यहाँ से नज़ारा देखो, इस ऊंचे जगह से। हम लोग अभी वहाँ से आ रहे हैं, उस जगह से। लोग उसके पार भी जाते हैं। तो एक बार यहाँ से नज़ारा देख लो, फुल एक तमासिन का व्यू एक बार। इस वर्ष भीड़ बहुत कम है, लेकिन यहाँ पे इतना भीड़ सबसे ज़्यादा 1 जनवरी को ही रहता है, देख सकते हो आप। चल चल। तो फाइनली भाई हम लोग जा रहे हैं यार। चल जाके जय बेरंगी। अरे ओ भाई साला, अरे बाप रे। नीरज वाह, चल चल। तो चलो थोड़ा सा आगे। देखो भैया जी फोटो खिंचा रहे हैं। तो ये तमासिन का लास्ट व्यू है इधर से। उसके बाद फिर घर तरफ। भाई यहाँ से वह नज़ारा देखो यार। भाई इतनी रफ्तार तेज से पानी। तो भाई हाँ रिकॉर्डिंग कैसे हो रही है भाई, ये कुछ आता पता नहीं है।
कोशिश करते हैं कैप्चर करने की पूरा। चला नीरज जल्दी जल्दी। सब यहाँ पे 1 जनवरी मना रहा है। अरे वाह, भाई सबसे मज़ेदार जगह हमारे एरिया पूरा तमासिन। आप एक बार यहाँ पे ज़रूर विज़िट करना। इधर है जाके चल अब। तो यहाँ पे एक फ़ोटो क्लिक करा लेते हैं यार। घर की ओर रवाना हो रहे हैं फाइनली। बहुत मेहनत लग रही है यार, 1 लाइक वीडियो के लिए तो बनता ही है। हेलो बोला रहा था ना, नहीं यही एक रास्ता है। तो फाइनली 2 घंटे के बाद अब घर के लिए वो रवाना। शेरू
चूल्हा। एक जनवरी की दिन पिकनिक का सबसे बेस्ट जगह ये है, तमासिन। बस यहीं पे भाई पानी बहुत ठंडा है, नहा लो नीरज ना। देखो भैया जी सब जा रहे हैं, तब हमें ओ भाई कैसे कैसे पार करेंगे यार। फाइनली पार हो गए। देख सकते हो कैसे जगह है, पूरा भीग जाते यार। आराम से यहाँ पे खोलना पड़ेगा गाड़ी। चल क्या नीरज कैसे कैसे पहुंच गया? पड़ा तुम्हारा रिकॉर्डिंग करो थोड़ा सा। ये देखिए मेरा भाई संजीत तो कैसे ये आ रहे हैं। इतना कठिनाई होती है ये रास्ता में। भाई आप मोबाइल पकड़िए अब ना। तो इधर देखिए, हाँ बोलिए। तो भाई 1 जनवरी के दिन यहाँ पे आते हैं बहुत से लोग। तो एक बार नज़ारा देखो यहाँ से भी, इधर से देखिए। देखिए कैसे उतर रहे हैं भाई। ऐसा ही आपको भी उतरना पड़ सकता है कभी। आराम से पकड़ा पकड़ा। तो भैया नीरज बहुत तकलीफ के बाद उतर चुके हैं। तो भाई फाइनली अब चलेंगे। ओ यार टूरिस्ट के लिए 1 नंबर जगह तमासिन। हाँ कहीं चलो चलो। एक दो है ना फोटो खिंचा दो रे। देखिए इतना खाना बर्बाद हो रहा है यार। कहाँ दूँगा? ओ भाई खतरनाक जगह। एक आध इधर सेल्फी खींच लेते हैं यार। बहुत खाली हो गया यार। हाँ बहुत खाली हो गया। चलिए चलिए चलिए। तो भैया आए थे बहुत से लोग, दोस्त जा रहे थे, लेकिन हम लोग 3 ही बचे। वे लोग पता नहीं किधर गुम हो गए। यहाँ पे नेटवर्क की बहुत कमी होती है भाई। इधर नेटवर्क जल्दी मिलता नहीं है यार, नहीं तो यूट्यूब पे लाइव जाते हम लोग। हाँ आगे से, हाँ हाँ इधर जगह ना है नीरज। चावल रखी हुई यार आप देखिए चावल इतना बर्बाद कर रहे हैं ये भाई लोग। भाई एक दो इधर सेल्फी लेने के लिए नीरज। ये भैया जो फोटो क्लिक करवा रहे हैं। तो भाई हम लोग एकदम वहाँ पे गए थे वो साइड, तो वहाँ से उतरते उतरते अब आ गए हैं। अब जाएंगे हम लोग इस तरफ नीचे से उतर करके। तो चलिए
लेने मुझे सब आया। हाँ उठेगा रख दे गंजा मैंने रुक जा। ये बाबू साहब बहुत डर चुके हैं, ये धीरे धीरे कर रहे हैं। पैर की चाल भी देख सकते हैं, ये भाई साहब का कितना डरे हुए हैं। देखिए कैसे धीमे धीमे गति से कर रहे हैं भाई लोग। इधर से वो पिक देखो। ओ भैया जी गिर गए। तो भाई उधर फोटो खिंचा रहे हैं, देख सकते हो। पसीने से पूरा शरीर भीग चुका है यार, हालत खराब हो रही है। तो भाई हमारा KTM आ रहा है अभी, आजे आजे।